हेलो गाइज। तो गाइज आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं जेसीबी, वो भी बिल्कुल घर के कबाड़ी के सामान से। जैसे कि प्लास्टिक के लिए यूज में लेंगे हम इस तरीके की ख़राब कैंस का, और गाइज हमें ज़रूरत पड़ेगी एक चप्पल की। तो गाइज अब ये मत पूछना कि इस वाली चप्पल को मैं कहाँ से लेकर आया था। वैसे कहाँ से लेकर आया था, तो गाइज इस वीडियो को हम 4 स्टेप में बनाएंगे। फर्स्ट स्टेप में हम बनाएंगे जेसीबी का मॉडल, सेकंड स्टेप में हम बनाएंगे उसका फ्रंट लोडर, थर्ड स्टेप में हम बनाएंगे उसका बैक लोडर, और फाइनली फोर्थ स्टेप में हम बनाएंगे उसका रिमोट। तो चलिए गाइज बनाते हैं। और गाइज अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं वीडियो के लास्ट में।